हमारे गाँव में टैंकर पानी की बाढ़ आ रही है भाई। कैसे भाई बारिश तो आती है सिर्फ 2 मिनट हुए, सिर्फ 2 मिनट। देखो भाई कितना कुछ आते ही भाई देख सकते हो। कैसे भयंकर भाई है। पिछली बार भी ऐसे हुआ था भाई, देख सकते हो इतना ज़्यादा पानी भर गया।